स्टेल तो गाइस गाइस जुकाम बहुत हो चुका है मेरे, तो गाइस बोला नहीं जा रहा पर मैंने वीडियो बनाई है आपके लिए गाइस, सिर्फ आपके लिए। तो मैं पिछली वीडियो में आपको याद होगा हम गए थे माइनिंग पर और हमें मिला था बहुत तगड़ा पिटारा जी जो रखा है यहाँ पर 8 डायमंड गाइस, डायमंड और 28 रेडस्टोन और 4 गोल्ड गाइस। रेडस्टोन तो मुझे नहीं मिला, डायमंड और रेडस्टोन नहीं मिले थे गोल्ड और आयरन मुझे मिल चुका है गाइस। देखो 21 आयरन इंगट और मेरे पास सब आयरन के टूल्स, आयरन का आर्मर दो गाइस। देखो बहुत सारा आयरन रखा है गाइस और आयरन का रखा है। ये तो मेरे टूल्स है, टूल्स की टेस्ट है गाइस। और गाइस आप सोचिएगा इस वाली वीडियो में हमारा टारगेट क्या है, तो गाइस इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक कोबलस्टोन जनरेटर। तो गाइस क्योंकि कोबलस्टोन की बहुत ज़्यादा कमी है गाइस, मैं अपने नए नए चीज़ बिल्ड करनी है तो गाइस में कोबलस्टोन बहुत सारा चाहिए। तो ये क्या है तेरी बहन कौन आ रहा है तो गाइस आज मैं बनाने वाला हूँ इस वीडियो में कोबलस्टोन जनरेटर। तो गाइस हम सामान कलेक्ट कर लेते हैं। मुझे चाहिए 4 चेस्ट गाइस, बहुत से चेस्ट चाहिए मुझे, ये सब लग जाएगा। है तो कोई लावा बकेट, मुझे एक ही चाहिए, ये चाहिए वाटर बकेट। मैंने बहुत सारा लावा लाया था ढूंढ ढांड के क्राफ्टिंग टेबल, तो मैं बनानी है चेस्ट। देखते कितनी बनी, 9 चेस्ट, हाँ काफ़ी होगी 9 चेस्ट तो गाइस होपर भी चाहिए मुझे, होपर होपर तो रखे। और गाइस मुझे एक साइन बोर्ड चाहिए, मैंने बहुत सारे बना लिए थे तो होपर गाइस बनाने होंगे। आयरन का मेरा आयरन गाइस मेरे दूसरे वाले घर में लगा, तो वहीं से लेकर आते हैं, भाग कर आते हैं। ये बहुत सारा आयरन मेरा खर्च हो गया, मैं हट गया है लेके मतलब तो गाइस जो आज अब एपिसोड आने वाले, चल घूम ले, मारने था ही नहीं, नॉन वेज हम खाते ही नहीं है। सारे आयरन ले लेते तो गाइस मुझे चाहिए वो पहले नो गाइस मैंने आयरन के बार बना ली। अरे भाई यार कितने सारे बन गए, ये क्या करूँगा मैं इनका तो गाइस कहीं ना कहीं काम तो आ ही जाएंगे, तो बना लेते हैं। 3 ऊपर ओनली, आयरन में खत्म हो जाएगा मेरा तो अब। आयरन तो मेरे पास बहुत सारा था, मैंने उसके टूल्स वूल्स बना लिए गाइस में बहुत ज़्यादा गला बैठा हुआ है, तो बड़ी मुश्किल से वीडियो बना रहा हूँ गाइस मैं। तो गाइस हाँ तो गाइस क्या कह रहा था मैं, हाँ ठीक है। तो गाइस मुझे 4 चाहिए, हाँ 4 चाहिए, एक ऊपर बस एक चाहिए, ऊपर बन जाएगा। तो गाइस कुछ बिल्डिंग ब्लॉक चाहिए, तो मैं ये ले लेता हूँ। गाइस चलते हैं
निकाल लेते। गाइस मैं कोबलस्टोन जनरेटर नहीं बनाऊंगा गाइस, मैं फार्म के लिए अलग जगह बनाऊंगा क्योंकि गाइस मेरा घर है, फार्म यही होंगे तो मज़ा फिर नहीं आएगा। तो गाइस मैं बनाने वाला हूँ। अभी इसका तो कुछ काम नहीं है, अभी गाइस इसका कुछ काम नहीं है, तो अभी तो ऊपर रखते हैं। तो गाइस चलते हैं। और गाइस आप सोच रहे हो यहाँ तो केव थी, मैंने गाइस वो बंद कर दी क्योंकि हो रही गाइस, मैंने गाइस केव बंद कर दी क्योंकि मैं इस जगह को और ज़्यादा एक्सटेंड करने वाला हूँ। तो गाइस मैं अपने घर के सामने नहीं बनाता हूँ, तो अपने घर के सामने फार्म बनाऊंगा मैं। तो गाइस जो भी केव है जो मेरे पास वो रखी है, क्या नाम है, बहुत लंबा चक्कर काटना पड़ेगा। काश मेरे पास नाइट्रा होता गाइस। गाइस थोड़ी सी एक्सपी चाहिए मुझे, फिर मेरी 19 हो जाएगी एक्सपी। अरे यार क्या लेना आया था, ये तो गाइस मैं लेना आया था डर्ट। क्लियर करते हैं जगह, तो गाइस क्लियर करते हैं जगह जगह। गाइस चलते हैं जल्दी। तो गाइस मैं मिलता हूँ आपको जगह क्लियर करने के बाद। तो गाइस सिर्फ लास्ट ब्लॉक बचा ही मेरा। गाइस मैंने सारा एरिया क्लियर कर दिया है, ये देखो गाइस सारा। गाइस मैं बनाता हूँ अभी कोबलस्टोन जनरेटर। गाइस इसे बनाना बहुत आसान सा है, आप भी बना सकते हो। गाइस भी बारिश को भी स्टार्ट हो तो कैसे करते हैं, गाइस मेरा कुछ प्लान कुछ और है बनाने का, गाड़ी चला चली जगह पिट है। तो गाइस इसे बनाएंगे इस जगह। अरे भाई इसकी मेरे फोटो कहीं पर देखा है। तो गाइस स्टेयर्स तो लेकर आता हूँ मैं गाइस जल्दी से स्टेयर्स। इनका तो स्टोन बिल्कुल खत्म हो गए, स्टोन भी नहीं है गाइस यहाँ तो मैंने स्टोन पकाने के लिए रखा था।
कोबलस्टोन कौन ले जाए ये रहा। बना लेते हैं जल्दी। एक चार्जर बना लेते हैं। ऐसे रखते हैं यहाँ पर। मैंने ट्यूटोरियल देखा था बनाने वाला के खुद ही ऐसे करा था ना। इसमें पानी डाला था किस चीज़ से करो लैक करो से बात करो लैक करो एक से मिट्टी को दो गलत लगी पर पहले अरे इसलिए सही तरीके से रेस्क्यू मान के बना उसकी लग चुका है गाइस। दो लोग लगा ना कितने लोग देखते हैं गाइस बनाते हैं गलत बनाना गाइस। बहुत ज़्यादा बनाना गाइस।
चलते हैं यार। मैं यार मेरे साथ में भाई टूल्स थे, भाग के चलो भाग के। मेरे पास आयरन भी नहीं है भगवान, प्लीज साइड में गिरे साइड में तो चला भी गया मैं। तुम भी इस तरह से कर लिया मैं। अरे गिर गया और सही हो गया। इसकी पता नहीं फिक्स करनी पड़ती थी क्या इसकी प्रॉब्लम तो नहीं रहा। कैसे करें तो गाइस मेरी ये दाल गए तो कोबलस्टोन फॉर्म बना, मुझे लगता है मेरी एक्स तो गई जल गई। गाइस इसकी प्रॉब्लम कर दी बाद में बना पे एक अपनी तरफ का प्रॉब्लम, लेकिन मैं बनूँगा अपनी तरफ से। इसकी भैंस की टांग एक तो मैंने सामान जला दिया, ऊपर मेरी ऐप जला दी और क्या रुपये क्या गए चला जाएगा। वुड किन्ने लगाई है यहाँ पे, ऐसे वुड किन्ने लगा दी। फॉर्म बनाता हूँ मेरा हिसाब होगा। अरे यार एक सोच दे मिनट कर रहा हूँ। अरे भैंस क्यों पागल हो गया ऐसे। भाई तो मैं बनाऊँगा कल सोने मेरा बच्चे को मूड खराब सोने। फिर मैं मिलता हूँ आपको सुबह। तो गुड मॉर्निंग गाइस, मैं उठ चुका हूँ और गाइस मैं बनाने वाला हूँ अपने तरीके का कोबलस्टोन फार्म। गाइस ट्यूटोरियल के हिसाब से मैं भूल गया था कैसे बनाना कैसे नहीं, वैसे ही ईजी था तो गाइस मैं भूल गया था। तो गाइस मैं इसे कभी और बना दूँगा। अभी मैं बना सिंपल कोबलस्टोन फार्म। ये तो ऐसा फार्म था कि इसे दबाते रहो करते रहेगा। मैं वो वाला बनाऊँगा, देख के चलना पड़ेगा, ब्लॉक टूट जाएंगे। मीट फार्म को भी शिफ्ट नहीं कर रहा हूँ, बाद में कर दूँगा। तो गाइस पर मैं ऐसा बनाऊँगा उसे, ये बनाते हैं। मैं लास्ट नाइट मैंने फार्म तोड़ दिया था तो बहुत गुस्सा आई है उस पर भैंस की, तो जला दिया। बड़ी बढ़िया बनेगा। बस 3 लेयर वाला बनाता हूँ। ये 3 लेयर लावा पे 3 लेयर वाला चाहिए। एक मिनट लावा लेके आते हैं। लावा गाइस मुझे आप कमेंट करना कि गाइस ये निठल्ले काम क्यों नहीं करते।
तो ऐसा मन करे ना ऐसे ऐसी करने का, और क्या करूँ, भीड़ भड़कम भी सही रह गया। और 4 लेयर वाला कर दो, 4 ही हो पर 4 लेयर वाला कर दो। चलो चलो चलो, अरे मेरा घर दूर हो गया वहाँ से, मैं जाया करूँगा तो दूर हो जाया करेगा, सस्ता शॉर्टकट निकालूंगा। चला जाए यार, ना कहीं भिजवाऊंगा बाहर। तो मैं चश्मे लगा रखे हैं जैसे कहीं के राजा है। निकाल लेता हूँ मैं ऊपर गाइस, ऊपर निकाल लेता हूँ। तो गाइस कौन सी कितनी देर है, पता नहीं कितनी देर हो गई है गाइस। इस फार्म को बनाते हैं सब, जिस ये सस्ता फार्म एक उसमें वो आ जाएगा। हाँ नहीं है, थोड़ी सी आग बने, एक ब्लॉक गाइस आग और बनाना है हमें। यार कोबलस्टोन यहाँ है, गड्ढा पानी डालते छुट्टी काटते हैं गाइस। पानी पानी करती तू क्यों मरती तू। मैं सोचा तो बढ़िया काम करेगा, वो तो घटिया ही काम कर गया। ओहो ऐसे नहीं डालना, पर ऐसे डालना है, तो ऐसे डालना बस। अब यहाँ डालना है ऊपर चेस्ट। तो गाइस लगाते हैं गाइस। पहले पानी को इस्तेमाल करना थी भाई। फार्म आज मुझे को बन क्यों नहीं रहा बिल्कुल भी, ऐसे रुक जाएगी तो। अरे कैसे तो लगाया मैंने, गाइस डालते हैं पहले यहाँ से, पहले टेस्ट कर लेते हैं। ये रखा ऊपर, गया बिल्कुल गया। और इसमें पानी रख दो। तो गाइस ये डाल दे पानी, ये डाल दे पानी, ये डाल दे लावा, ये डाल दे लावा, और तोड़ते रहो गाइस इन्हें। गाइस एफ के बैठ जाते हैं यहाँ पर थोड़ी देर। गाइस हम बैठते हैं थोड़ी देर एफ। तो गाइस हमारा फार्म हो चुका है कंप्लीट, हमारे इस वीडियो का टारगेट हो चुका है कंप्लीट। तो गाइस आप सोच रहे हो कहाँ है वो फार्म, तो गाइस ये रहा, तोड़ते हैं।
ये देखो गाइस ऐसा आएगा। यार बहुत इजी है ये फार्म, बहुत ही ज़्यादा इजी। ये देखो गाइस, गाइस मेरे पास ये हो चुका है। अबे ये तो गाइस मैंने पूरा कवर कर दिया है। गाइस मैं इसमें एक स्मेल्टर बना दूंगा जिससे मुझे डार्क स्टोन मिलना की कोबलस्टोन की। गाइस मैं तो यहाँ आके ऐसे एफ के बैठ जाऊंगा नून करके। तो गाइस ये मेरा फार्म हो चुका है कंप्लीट। नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे। और गाइस मैं नेक्स्ट ऑफलाइन माइनिंग पे भी जाना है क्योंकि गाइस मेरा आयरन भी खत्म हो चुका है और मेरे सब टूल्स घिस चुके हैं गाइस पूरे। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।